फ्रीज और डी फ्रीजर का कंप्रेसर है दोस्तों। इसमें जितना भी कंप्रेसर है सब कंप्रेसर खराब है। इसको रिप्लेस करके नया में हम पुराना को लेके चल आए हैं। तो इसको लास्ट ईयर होते होते दोस्तों हम इसको हटा देंगे। 1 साल का ये पूरा कंप्रेसर है और जब नेक्स्ट ईयर आएगा तो उसमें हम नेक्स्ट वीडियो बनाएंगे इस तरह का। तो यहाँ पे देखिए कुछ कंप्रेसर खराब है, इसके सैंपल के लिए दिखा दे रहे दोस्तों। कुछ में कोई कंप्रेसर में कंटिन्यूटी ही नहीं आ रहा है, कोई कंप्रेसर में बॉडी है, कोई कंप्रेसर में कंटिन्यूटी आ रहा है लेकिन जाम की वजह से चेंज कर दिए हैं। तो इस तरह से कंप्रेसर को हम सभी कंप्रेसर को सेल कर देंगे। और दोस्तों चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, बेल आइकन को प्रेस कीजिए ताकि आने वाला वीडियो सबसे पहले आपके यहाँ पहुंचे। चलिए दोस्तों फिर मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो, तब तक के लिए जय हिंद जय भारत।